नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम संजय मिश्रा और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल जिसका नाम है टेक्निकल संजय। तो दोस्तों फिर सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और आज की इस वीडियो में हमारा बात करने वाले हैं रिलायंस की जो कि DTH के बारे में, जहाँ पे आज आपको दिखाने वाला हूँ। यहाँ पे 2-3 फरवरी की डेट से यहाँ पे आपको यहाँ पे रिलायंस जियो की तरफ से DTH में काफ़ी सारे प्लान्स मिलने वाले फ्री में, जहाँ पे 6 महीने के लिए आपको फ्री में सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे फ्री चैनल्स जितने भी हैं, लगभग 4000 चैनल है यहाँ पे, सब के सब आपको सब चीज़ें फ्री मिलने वाली। तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, कैसे आपको मिलेगा, ये सारी चीज़ बताने वाले इस वीडियो में। तो सबसे पहले अगर अभी तक अपने यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि आने वाली बड़ी लेटेस्ट वीडियो आपको नोटिफिकेशन पहुँचती रहे। तो यहाँ पे करना क्या होगा, यहाँ पे मैं पूरे का प्लान दिखाता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे नॉर्मल प्लान जो है आपको मिलेगा 49 से 55 रुपये में। यहाँ पे ऑल स्पोर्ट का अगर चैनल का अगर आपका प्लान लेना तो वो मिलेगा वो 60 से 59 रुपये में। अगर आप यहाँ पे वैल्यू प्राइम चैनल लेना चाहते हैं तो वो 120 150। तो इस तरह के सारे प्लान से यहाँ पे साउथ। और ये जो DTH है वो आपको अप्रैल से स्टार्ट हो जाएगा बुकिंग इसकी, जहाँ पे इसकी रियलिटी यहाँ पे दिखाई गई है सारे का सारा चीज़। ठीक है, इतने चैनल्स यहाँ पे आपको मिल जाते हैं फ्री में। तो जो DTH चैनल लिस्ट इस तरह की आपको यहाँ पे दिखेगी, जो फिर यहाँ पे सारी न्यूज़ है, स्पोर्ट न्यूज़ है, सारी JVP न्यूज़, इस तरह की सारी चीज़ यहाँ पे मिलती है। और जो आपको यहाँ पे स्पेसिफिकेशन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे लिखा हुआ है HDMI सपोर्ट है यहाँ पे ऐसे। तो यहाँ पे इस तरह का पूरा वाईफाई सिस्टम से पूरा ब्लूटूथ है ऐसे। तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉयड TV है। तो इस तरह का सारा इसमें काफ़ी चीज़ें मिलती है, जो कि एक नॉर्मल DTH से काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर जो DTH आप यहाँ पे बाई करना चाहते हैं तो रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे। तो यहाँ पर आपको करना क्या होगा कि इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा और इसको कॉपी करके पेस्ट कर देना है आपको। और उसके बाद यहाँ पे इसके ऑफिशियल वेबसाइट जाके वहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर देना है। और रजिस्ट्रेशन करने के बाद फिर आसानी से आप आपको 24 घंटे के अंदर में एक मेल आएगा। मेल करने के बाद आसानी से आप उस चीज़ को ले सकते हो। सिंपल ट्रिक से दोस्तों आशा करते हैं वीडियो पसंद आई और पता भी होगा कि जो रिलायंस जियो का DTH है आपको उसको यूज़ करेंगे वो अभी कमिंग सून दिखा रहा है। फिलहाल यहाँ पे जैसे वेबसाइट पे आ जाएगा तो आपको यहाँ पे ऑर्डर नाउ पे क्लिक कर देना। और ऑर्डर नाउ क्लिक करने के बाद आपको फिर वहाँ पे जो है आपको DTH मिल जाएगा। तो उसके बाद आप यूज़ करेंगे। तो आशा करता हूँ वीडियो पसंद आएगी, पसंद लाइक कर दीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भूलिए। बहुत बहुत धन्यवाद, सबको दिन सुबह, थैंक यू।